हे गाइस, अगर आपके लैपटॉप और डेस्कटॉप में साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है और आपका साउंड जैक भी काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह कर एक्सटर्नल स्पीकर और ईयरफोन्स भी काम नहीं कर पा रहे हैं, तो इस प्रॉब्लम का दो सॉल्यूशन है मेरे पास। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप कंप्यूटर के प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के बारे में जान सको। तो इस प्रॉब्लम का पहला सॉल्यूशन है ड्राइवर इंस्टॉलिंग। अगर साउंड का प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की वजह कर आ रहा है तो आप अपने पीसी में साउंड का ड्राइवर इंस्टॉल कर लें। अगर आप नहीं जानते कैसे ड्राइवर इंस्टॉल करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से वीडियो को देख लें, जिसमें मैंने बताया है कैसे आप किसी भी कंप्यूटर या लैपटॉप के मिसिंग ड्राइवर को इंस्टॉल कर सकते हो। ड्राइवर और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद भी आपके कंप्यूटर या लैपटॉप का साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो शायद आपके पीसी के हार्डवेयर में कुछ इश्यूज है, जिसका सबसे बेस्ट सॉल्यूशन ये डिवाइस है, जो कि यूएसबी डिवाइस है, जिसमें आपको 3.5 mm का जैक मिलता है, जिसे आप अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप में लगाकर बिना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए अपना एक्सटर्नल स्पीकर और ईयरफोन यूज कर सकते हो। इस डिवाइस को USB साउंड कार्ड कहा जाता है, जिसे आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से खरीद सकते हो। जैसा आप देख सकते हो, इस पीसी में साउंड प्ले नहीं हो पा रहा है। इस पीसी में स्पीकर कनेक्ट करने पर भी यहाँ क्रॉस शो कर रहा है, मतलब इस कंप्यूटर में भी साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। तो अब हम इस डिवाइस को कनेक्ट कर लेते हैं इस कंप्यूटर में। तो बस आप इस डिवाइस को USB के थ्रू अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कनेक्ट कर लो इस तरह से, और फिर स्पीकर या ईयरफोन के जैक को इस डिवाइस के इस वाले पोर्ट में इन कर दें। और अगर आपको माइक यूज़ करना है तो इस बगल वाले पोर्ट में माइक के जैक को इन कर दें। और अब जैसे ही USB साउंड कार्ड में अपने स्पीकर के वायर को कनेक्ट करोगे, आपका स्पीकर बजना शुरू हो जाएगा। जैसा आप देख सकते हो, USB साउंड कार्ड में स्पीकर प्लग इन करने पे इस कंप्यूटर में साउंड वाले आइकन पे जो क्रॉस था वो हट चुका है, और अब देख सकते हो यहाँ जो है साउंड बजना स्टार्ट हो गया। तो बस आप आसानी से किसी भी लैपटॉप या डेस्कटॉप के साउंड के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो इस डिवाइस के थ्रू। वीडियो काम का लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। इसी तरह की और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल टेक्नोटेक विला के साथ जुड़े रहें।